The Cosmic Byte CBGK16 Firefly. ये चेरी मैक्स के हूबहू कॉपी है। इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है एक ट्रू RGB लाइटिंग इफेक्ट। ये एक कॉम्पैक्ट कीबोर्ड है और इसकी जो अपर की जो लेयर है वो मेटल की है। इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है एक ब्रेडेड केबल जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ा देता है। इसमें आपको सारे कीज एंटी ओस्टिंग कीज देखने के लिए मिल जाते हैं। कॉस्मिक बाइट की तरफ से हमें एक सॉफ्टवेयर अपडेट देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप FN की के साथ इंसर्ट की, होम की और डिलीट की का कॉम्बिनेशन यूज़ करके लाइट चेंज कर पा रहे हो तो आपको ये अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ फंक्शन की और इंसर्ट की यूज़ करके लाइट चेंज कर पा रहे हो तो आपको नीचे दिए गए हुए लिंक के ऊपर टैप करना है। इसके साथ आप पहुंच जाओगे कॉस्मिक बाइट के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। आपको यहाँ पे सर्च करना है CBGK16। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जिसे मैं बता रहा हूँ उस तरह से अगर आप करोगे तो आपको एक सॉफ्टवेयर अपडेट का डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है और इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करते ही कीबोर्ड एक बार रिबूट होगा, इसका मतलब एक बार बंद होकर चालू हो जाएगा और आप अभी इंसर्ट, होम की और डिलीट की यूज कर सकते हैं। इस कीबोर्ड का कॉम्बिनेशन बहुत सिंपल है। आपको FN की के साथ इंसर्ट, होम और डिलीट की को यूज करना है। डिलीट की का मतलब ये है कि आप जो है इसके कलर्स चेंज कर सकते हो। आई थिंक इसमें 7 कलर्स है। आपको जो कलर चाहिए वो आप रख सकते हो। इंसर्ट की का मतलब ये है कि आप इसके अंदर जो इफेक्ट्स है उसको चेंज कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इफेक्ट्स चेंज कर लिया है। और होम की जो है वो एक सिंगल बटन से निकलने वाला इफेक्ट है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब हम बात करते हैं क्या हमें ये कीबोर्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर हम बाकी कीबोर्ड से कंपेयर करें तो ये एक अकेला कीबोर्ड है। 2200 रुपीज़ में आपको एक कॉम्पैक्ट डिज़ाइन और मैकेनिकल कॉन्फ़िगरेशन दे देता है। इसी के साथ आपको कोई किसी भी कीबोर्ड में RGB, वो भी ट्रू RGB लाइटिंग इफेक्ट नहीं मिलेगा इस प्राइस रेंज में। अगर आप बाकी कीबोर्ड से कंपेयर करें जो कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो, आप भी की प्राइसेस मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो, ये इससे कई गुना ज़्यादा महंगे हैं। कुछ कुछ कीबोर्ड्स है जो प्राइस रेंज में आते हैं जो हमारे बजट में होते हैं, बट ये कीबोर्ड 3000 रुपीज़, 3500 रुपीज़ इस प्राइस रेंज में आते हैं।